है और हमारी इस्तेकामत का भी जरिया है काम की तरक्की का जरिया है उसूलों की पाबंदी करने से तरबियत होती है उसूल की पाबंदी नहीं, नहीं फिर कोई तरबियत नहीं हर काम में अगर एक आदमी बीमार है और उसके इलाज के जो जो बातें बताई गई हैं उसके मुताबिक वो अपना इलाज करे तो तंदुरुस्त हो जाने की उम्मीद है लेकिन वो उसके खिलाफ करे तो कैसे तंदुरुस्त होगा ऐसे जब उसूल के खिलाफ होगा तो कैसे काम है। जो हमारे बड़े गुजरे हैं तो वो अपने नायों से भी सीखते थे, थे। अब्दुल्लाह अपनी उम्र अबू हरना से हदीस लेते थे अब्दुल्ला अब पुराने सात साल के उम्र में इस्लाम रहे थे अपने अब्बा के साथ और अबू हरना कि अबू हरना तो हिजरी से साथ में इस्लाम रहे वो चार चार साल उनको हजूर के साथ मिले सोबत में और ये मालूम है। लेते थे हाँ। ये तो दीन है, तो हर एक से लेना है बड़े से भी लेना है छोटे से भी लाना है बात मतलब कोई नया आदमी होता है उसके बाद कोई अच्छी चीज होती है दीन की उसे अच्छी चीज हासिल करो उसे सीखो तो सीखने वाला जो है वो हमेशा फायदा ले जाना तो दीवार से रहबरी मिल गई हालांकि दीवार खामोश है लेकिन उसके अंदर तलब है वो सीखने के फिकर में है तो इसे हमारे शेख फरमाते हैं कि आदमी को वो सीखना चाहिए चाहे बात दीवार पर लिखी हो तो दीवार से भी ले लें कि दीवार तो बोलती नहीं है दीवार तो कुछ कहती नहीं है लेकिन बात जो उस पर लिखी हुई है कि सीधा रास्ता यहां जमा की तरफ है तो दीवार पर से तलब है तो तलब माना सबसे फायदा उठाता है तो ये रास्ता ही तलब पैदा करने का है कि अपने अंदर दीन की तलब पैदा करो दीन के कामों की तलब पैदा करो ताकि हर जगह से फायदा ही फायदा हो तो इस काम में अपने आप को सीखने वाला समझने वाला बना करके चलाना है तो इंशाल्लाह आखिर तक चलता रहेगा वो यूं मैं तो सीख गया मैं तो जानता हूं फिर मसला अटक जाएगा

বন্ধ হয়েছে আবার যে সেখবার রেহেল নিয়ে চলতে থাকে তো সব জিনিস থেকে এসে শিখে যে শিখবার জন্য তলব নিয়ে চলে শিখার আগ্রহ নিয়ে চলে সব জিনিস থেকে

শেখার আগ্রহ নিয়ে চলবে থেকে শিখবে একজন পুরানা একজন নতুন থেকেও শিখতে পারে যার কাছে আছে তার কাছ থেকে নেবে তো যখন এরকম শেখার চেহেন নিয়ে এই রাস্তায় চলবে